Breathe out. Breathe out. Okay. Easy. वेलकम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर जीतू मिश्रा। मेरे साथ क्या नाम है आपका? तुषार। तुषार है। तुषार मेरे पास दूसरी बार आ रहा है। हाँ जी, हाँ जी। तुषार पहले मंडे को आया था, आज दूसरी बार है। तुषार अपनी दिक्कत बताओ और यहाँ पे कैसे आए, और अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास भी है जो व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहते हो तो वो भी शेयर करो, है ना? मेरा सिटिंग का काम ज़्यादा है, तो मेरी जो शोल्डर की पोस्चर है वो डिफरेंट हो गई है, तो मुझे उसका एडजस्टमेंट कराना था। और मैं थोड़ी बेसिक लिफ्टिंग करता हूँ, तो उसकी वजह से मेरी बैक में राइट साइड पेन होता था, लोअर बैक में। हम्म। तो उसी पर्पज़ से मैं इनके पास आया था। तो लिफ्टिंग करते हो, बैक में दर्द है, तो कब से था और क्या क्या किया, और कायरोप्रैक्टिक किया हमारे पास क्यों आए? मैं 7 महीने के अराउंड से, मतलब कभी कभार होता था जब मैं लिफ्ट करता था वेट, हम्म। तो थोड़ी देर के लिए होता था, लेकिन मैं इस बात के उसमें था कि राइट साइड ही क्यों पेन होता है, लेफ्ट साइड क्यों नहीं होता। हम्म। तो एक दो बार नॉर्मली दिखवाया मैंने फिजियोथेरेपिस्ट से, लेकिन उससे कुछ मेरे को इम्प्रूवमेंट हुआ नहीं, बाद में थोड़े दिन बाद हो जाता। तो इसलिए मैंने सोचा कि कायरोप्रैक्टर के पास तो आना। फिजियोथेरेपिस्ट ने क्या क्या किया, कुछ आइडिया है? नहीं, मेरे को वैसा उतना कुछ। उन्होंने मशीनें लगाई थी? हाँ, मशीन। करंट वाली मशीन लगाते थे? हाँ जी। अच्छा। तो वहाँ पे कितने दिन कराया, 5-7 दिन? हाँ जी, इतना ही कुछ था। वो थोड़ा टाइम के लिए आराम हो गया था, फिर मेरे को वही पेन हुआ, तो मुझे समझ नहीं आया कि एग्जैक्ट क्या रीज़न था। तो अभी जब पहले दिन आपका ट्रीटमेंट हुआ तो आपको कैसा फील हुआ? मुझे स्टिफनेस जो थी बॉडी में वो बहुत कम हो गई थी मेरी। बहुत कम हो गई। और हमने इनको 5-7 दिन के लिए बोला था क्योंकि इनका पॉस्चर ही एक तरफ झुका हुआ था। ये बहुत सारे केसेस में होता है, और मोस्टली जितने भी हिंदुस्तानी हैं वो समझते हैं कि ये ऐसा ही होता है, और ऐसे ही होने की वजह से हम दवाई खा लें या कुछ और ऐसा कर लें चल जाए, जो या किसी अपने आसपास डॉक्टर के पास जाके या केमिस्ट से जाके पेन किलर ले लें तो उससे काम चल जाए। खासतौर से जिम जाने वाले, ऑफिस में काम करने वाले लोगों के साथ ये अक्सर होता है। तो समझिए कि जब आपकी मसल टाइट होगी, आप झुकने लग जाएंगे। एक तो आप आगे झुकते हैं या फिर आप लेफ्ट राइट आगे पीछे झुकते हैं। तो ऐसी चीज़ों में प्लीज़ दवाई खा के अपना सेहत खराब ना करें। सेहत पेन किलर से बिल्कुल ठीक नहीं होगी। इन सब चीज़ों के लिए आपको कायरोप्रैक्टिक या फिजियोथेरेपी, जो भी आपको आराम मिलता है, प्लस एक्सरसाइज करते रहना है। तो कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट क्या होती है मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ, और किस तरह से की जाती है, और साथ में हमने इनके क्या क्या किया है आप ही बताओ अभी कपिंग तक। हुई है अभी तक, हम्म। और मसाज हुई थी मेरी। हाँ, हम थोड़ा सा रिलीज करते हैं, कपिंग करते हैं, और ज़रूरत पड़ती है तो एक्यूपंक्चर भी करते हैं। इनके केस में हमें ज़रूरत नहीं लगी तो हम एडजस्टमेंट कर रहे हैं, और दिखाते हैं आपको एडजस्टमेंट कितना और इनका खुलता है। आओ लेटे, हम्म। फेस नीचे करेंगे, ऐसे। हाथ आगे कर लो। हाथ ऐसे। अं- आगे की तरफ ऐसे। हाँ, कहीं भी रख लो। ठीक। तो इसको हम बोलते हैं डोर्सल स्पाइन या अपर बैक, और इसी जगह पे इसका ये जो एरिया है वो इस तरफ झुका हुआ है, जो कि साफ साफ दिख रहा है। इस तरह से टर्न करके जा रहा है। ये लेफ्ट साइड इसकी सीधी है, राइट साइड इसकी टर्न कर रही है, तो ये राइट साइड में ही बेंड कर रहा है। तो हम इसी जगह पे पहले एडजस्ट करेंगे, देखते हैं। ब्रीथ आउट। नाइस, नाइस, इजी। ये नेक का एरिया था, तो यहाँ पे हमने कुछ एडजस्टमेंट की है। अब मेरी तरफ टर्न करेंगे, नीचे वाला पाँव सीधा रखेंगे, सर नीचे करेंगे। तो कहाँ से आते हो आप? मैं आता हूँ बुराड़ी से। अच्छा, बुढ़ाली से। ब्रीथ आउट, इस तरफ। रिलैक्स, ब्रीथ आउट। सीधा लेटेंगे,
हम्म, तो हमने इनकी अपर बैक और लोअर बैक की एडजस्टमेंट कर दी है। अब हम नेक की एडजस्टमेंट करेंगे। इजी। आओ। तो एडजस्टमेंट कैसी लगी? मतलब बहुत फ्री फील हो रहा फ्री फील हो रहा है? पहले दिन से आज ज़्यादा बॉडी खुली है? है। हाँ जी, हाँ है ना? काफ़ी ज़्यादा खुली है। जी। हाँ। तो ये है तुषार की स्टोरी। तुषार एक्सरसाइज करने वाला है। अगर आप में से भी कोई एक्सरसाइज करता है, इस तरह की समस्या से जूझ रहा है, तो एक बार कायरोप्रैक्टिक अपने आसपास ज़रूर ट्राई करें। हमसे कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। और डिस्क्रिप्शन में वीडियोस है, चैनल पे जाके और भी सिमिलर वीडियोस हमने 1000-1200 से ज़्यादा वीडियोस बनाई हैं। आप उनको देख के जो भी समझना चाहते हैं, शोल्डर अनइवन पे बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, आप उनको ज़रूर देखें। चैनल को लाइक करें। हमसे कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। थैंक यू।